हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे मैकेनिकल यूट्यूब चैनल में। आज हम आपको वॉशिंग मशीन के बारे में बताएंगे। जो इसकी कपड़े सुखाने वाली मोटर है दोस्तों, उसका ड्रम साइड में लग रहा है। जब हम इसमें कपड़े डालते हैं सुखाने के लिए दोस्तों, तो ड्रम है साइडों में लग रहा है, जिसके कारण दोस्तों उसकी बॉडी भी टूट सकती है। ठीक है दोस्तों, तो आप लास्ट तक वीडियो को देखें और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें दोस्तों। तो आज हम आपको इसको बताएंगे इसको कैसे ठीक करें दोस्तों, इसमें क्या प्रॉब्लम आई है। तो हमने ऊपर का जो उसका ढक्कन है उसका पार्ट वो खोल लिया है। अब हम ड्रम के साइड में देखते हैं कुछ कोई कपड़ा फंसा तो नहीं है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं इसमें से जुराब निकली। ठीक है दोस्तों, तो आप देख सकते हैं कि अब जो हमारी जो ड्रम है वॉशिंग मशीन की, जो कपड़े धोने वाली मोटर है दोस्तों, वो कपड़ा फंसे होने के कारण इसका ड्रम है उसकी जो प्रॉपर घूम नहीं रहा था दोस्तों। ठीक है, जिसके कारण वो साइड में बज रहा था। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। और अब हम इसको चलाएंगे दोस्तों। ठीक है, वॉशिंग मशीन से रिलेटेड वीडियो का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है दोस्तों। वॉशिंग मशीन की जो मोटर है, वॉश मोटर या स्पिन मोटर कैसे चेंज करें, उसके कनेक्शन कैसे करें, टाइमर के कनेक्शन कैसे करें दोस्तों। ठीक है, यह गियर बक्सा कैसे चेंज करें, सील कैसे पाए दोस्तों, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, अब हम जो ड्रम है हमारी वॉशिंग मशीन का, ठीक है, कपड़े सुखाने वाली मोटर का दोस्तों, वो अच्छी तरीके से घूम रहा है दोस्तों, क्योंकि सब पहले उसमें कपड़ा फंस गया था, जिसके कारण वो प्रॉपर घूम नहीं पा रही थी। देखिए दोस्तों, अब हमारी जो कपड़े सुखाने वाली मोटर अच्छी तरीके से चल रही है। ठीक है, क्योंकि जो कपड़ा था, जो जुराब थी दोस्तों, जो उसके ड्रम के साइड में थी दोस्तों, जिसके कारण इसमें घूमने में भी दिक्कत आ रही थी। और ड्रम है जो साइडों में बज रहा था, जिसके कारण इसकी मशीन की जो बॉडी है दोस्तों, वो भी टूट सकती थी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें दोस्तों। और कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें दोस्तों, आपके घर पर किस कंपनी की वॉशिंग मशीन है। यदि उसमें कोई प्रॉब्लम आई है तो दोस्तों आप जिससे रिलेटेड वीडियो चाहते हैं वो वीडियो का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, और आप वहाँ जाकर वीडियो देख सकते हैं दोस्तों। अब हम इसमें कपड़े डालने के बाद हमारी जो कपड़े धोने सुखाने वाली मोटर है दोस्तों, अच्छी तरीके से कपड़े सुखा रही है। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो में। थैंक यू दोस्तों।